आज मैं आपको अक्षर भ की कहानी सुनाऊंगी। इस कहानी में एक लड़का होता है भगतवीर। भगतवीर भरतपुर में रहता था। वो भगवान भोले बाबा का भक्त था। मंदिर में भगतवीर बहुत अच्छे अच्छे भजन गाता था और भगवत गीता का पाठ पढ़ता था। उसकी बहन भव्या बहुत अच्छा भरतनाट्यम करती थी। भरतपुर में भटकते भटकते एक आदमी आया। उसने अपना नाम लोगों को भद्रेश बताया। उसने अपने पूरे शरीर पर भभूत लगा रखी थी, जिसकी वजह से वो बहुत भयानक और भद्दा दिख रहा था। वो अपने आप को भगवान भोले बाबा का भतीजा बताने लगा। उसने सबसे बोला कि वो लोगों का भविष्य बता सकता है। जब सब उसे भरपूर पैसे देंगे और भरपेट भोजन यानी खाना देंगे तो भोले बाबा सबको खुश रखेंगे, और अगर लोगों ने उसकी बात नहीं मानी तो वो भयंकर मुसीबत में पड़ जाएंगे। भरतपुर के भले लोग उसकी बातें सुनकर भय में आ गए, यानी डर गए, और उसे ढेर सारा चढ़ावा चढ़ाने लगे। भगतवीर ने सबको समझाया कि भद्रेश सबको बेवकूफ़ बना रहा है, पर किसी ने उसकी बात नहीं सुनी और सब उसे भला बुरा कहकर भगा देते थे। धीरे धीरे भद्रेश के पास खूब रुपया इकट्ठा हो गया और उसने अपने लिए भव्य भवन बनवा लिया और ढेर सारे भड़कीले कपड़े सिलवाए। एक दिन भद्रेश चबूतरे पर बैठकर लोगों से चढ़ावा ले रहा था। वहाँ पुलिस भी थी। थोड़ी ही देर में बारिश होने लगी। बारिश के पानी से भद्रेश के शरीर पर लगी भस्म बह गई और पुलिस ने देखा कि वो तो भटिंडा से भागकर आया हुआ एक बदमाश है जिसका नाम भल्लू भैया है। जब सबको पता चला कि भल्लू ने सबको बेवकूफ़ बनाया है तो वे भड़क गए और उन्होंने चबूतरे पर से भल्लू को धक्का दे दिया। भल्लू भड़ाम से ज़मीन पर गिर गया और पुलिस उसे वहाँ से ले गई। सबने भगतवीर से जाकर माफ़ी मांगी और कहा कि तुमने तो हमारी भलाई चाही थी, पर हमने ही तुम पर भरोसा नहीं किया। भगतवीर के पास सब फिर से मधुर भजन सुनने आने लगे। अच्छी लगी ये कहानी। इस कहानी से हमने कई शब्द जाने जिनसे भ व्यंजन की ध्वनि आ रही है। चलिए उन शब्दों को दोहराते हैं। भगतवीर, भ भगतवीर। भरतपुर, भ भरतपुर। भगवान, भ भगवान। भक्त, भ भक्त। भजन, भ भजन। भगवत गीता, भ भगवत गीता। भव्या, भ भव्या। भरतनाट्यम, भ भरतनाट्यम। भद्रेश, भ भद्रेश। भभूत, भ भभूत। भतीजा, भ भतीजा। भवन, भ भवन। भस्म, भ भस्म। भटिंडा, भ भटिंडा। भल्लू, भ भल्लू। भैया, भ भैया। ये सारे शब्द अक्षर भ से शुरू होते हैं। अक्षर भ हिंदी वर्णमाला का 24वां व्यंजन है। धन्यवाद।